कि मोहब्बत तो की नहीं जाती, हो जाती है। अच्छा जनाब, क्यों होती है? हसीन हो तो होती है, स्पेशल हो तो होती है, केयरिंग हो तो होती है। मैंने इन तीनों ऑब्जेक्ट्स में, इन तीनों चैप्टर्स में आपके सामने नबी पाक अलैहिस्सलाम की जात को बयान किया है। अगर हसीन से मोहब्बत करनी है तो मेरे आका जैसा हसीन इस दुनिया में कोई नहीं। अगर किसी बाकमाल से मोहब्बत करनी है तो नबी पाक अलैहिस्सलाम से बड़ा बाकमाल कोई नहीं। और अगर जनाब किसी स्पेशल से, किसी केयरिंग पर्सनालिटी से, ख्याल रखने वाले से मोहब्बत करनी है, एहसान करने वाले से मोहब्बत करनी है, तो मोहसिन इंसानियत नबी पाक अलैहिस्सलाम हैं। तो हर सूरत में रब ने बनाया ही ऐसा है अपने हमारे आका अलैहिस्सलाम को कि सब कुछ उन पर कुर्बान किया जाए और